हेलो मम्मीज, वेलकम टू माय चैनल मॉम लाइफ। आज हम बात करेंगे कि हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं 0 to 1 ईयर के बेबी, अगर इनमें खांसी की समस्या हो जाए। खांसी आना बच्चों में एक बहुत ही आम बात है और कभी कभी खांसी बहुत ही बड़ा रूप ले लेती है। तो आपको इसको छोटे, जब बच्चे को खांसी शुरू ही हुई है, इसी पे आप इस पर रोक लगा सकते हैं घरेलू उपचार करके, कुछ दवाइयाँ देकर। खांसी बच्चों को क्यों होती है, पहले हम आपको ये बताएंगे। बच्चे को पहले जुकाम होगा, सर्दी होगी और उसको बलगम जम जाएगा, उसको चेस्ट में कफ जम जाएगा और जब वो कफ नहीं निकल पाता है, कफ ज्यादा जम जाता है, तो बच्चे को खांसी होती है। खांसी में क्या करता है बच्चा, जोर जोर से खांसेगा, खांसते वक्त फेस लाल कर लेगा, खांस के वो कफ निकालने की कोशिश करेगा। तो आपके बच्चे को खांसी की शुरुआत कोल्ड या कफ से होगी। ये आप बच्चे को कैसे हो सकता है, बच्चे नॉर्मल टेम्परेचर में अगर रहता है उससे ज़्यादा टेम्परेचर में चला गया, अगर ठंड अचानक से ज़्यादा आ गई, अपने बच्चे को लेयर्स में क्लॉथिंग नहीं कराइए। अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है, आपने उसको कुछ ठंडी चीज़ खिला दी है तो बच्चे को हो सकता है। और अगर बच्चा ब्रेस्ट मिल्क पे है तो मदर कोशिश करे, ऐसा कुछ होता नहीं बट कोशिश करे कि कुछ भी ज़्यादा ठंडी चीज़ें ना खाए। मगर माँ ठंडी चीज़ें, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक लेगी तो हो सकता है कि बच्चे को उस वजह से कोल्ड कफ की दिक्कत हो सकती है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बच्चे को एक नॉर्मल मॉडरेट टेम्परेचर में रखना है। ठंड ज़्यादा है तो उसको उन्हीं कपड़े पहनाने हैं, लेयर्स में कपड़े पहनाने हैं। इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बच्चे को खांसी नहीं होगी। अगर बच्चे को खांसी हो गई है तो आपको क्या करना है, नॉर्मल खांसी हुई है तो आप बच्चों की मसाज करें, मस्टर्ड ऑयल से मसाज करें, बच्चे को स्टीम दें। स्टीमर, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक स्टीमर आते हैं, उसके ऊपर का जिससे हम स्टीम लेते हैं वो हटा के रूम में रख दे, बच्चा स्टीम ले लेगा, जिससे बच्चे की खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। एक चीज़ और कर सकते हैं आप, अगर स्टीमर आपके पास नहीं है तो आप गीज़र ऑन कर दें, और गीज़र ऑन कर दें, फिर शावर ऑन कर दें। अपना गरम गरम पानी से 10 मिनट के लिए शावर ऑन कर दें, जितनी देर गीज़र में गर्म पानी है। फिर जाके शावर को बंद कर दें और बच्चे को ले जाके बाथरूम में खड़े हो जाए। तो जो भी गर्म स्टीम होगी, भाप बनेगी बाथरूम में, वो बच्चा अंदर लेगा, जिससे बच्चे का बलगम धीरे धीरे पिघलने लगेगा। स्टीम देने से बच्चे का बलगम बहुत जल्दी पिघलता है और बच्चे को खांसी की समस्या में धीरे धीरे निजात मिल जाती है। आप बच्चे को बेबी विक्स रब की मसाज कर सकते हैं, इससे भी बच्चे को कफ की समस्या में अगर प्रॉब्लम है खांसी की तो वो निजात मिल जाएगी। बच्चे को सॉक्स पहना के रखें। अगर इन सब चीज़ों को करने के बाद भी बच्चे की खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, उसको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, तो आपको क्या करना है, आपने घरेलू सारे उपचार कर लिए, बच्चे की कपड़े से सिकाई भी कर दी, जो इलेक्ट्रॉनिक हीटिंग पैड आते हैं उससे भी बच्चे को दे दिया, सब चीज़ें कर ली, फिर भी बच्चे की खांसी की समस्या में नहीं सॉल्व हो रही, तो आपको क्या करना, आप अपने नियर बाय डॉक्टर से कंसल्ट करें। डॉक्टर आपको क्या सजेस्ट करते हैं बेसिक खांसी होने में, मैं आपको बताती हूँ। अगर बेसिक खांसी है तो डॉक्टर आपको बच्चे की जो खांसी की दवा होती है वो आपको बताएंगे। आप बच्चे को वो ड्रॉप्स या में ml में बच्चों को खांसी की दवा आप दे सकते हैं। हर पेडिट्रिशियन अलग अलग दवा बताता है, इसलिए जो मेरे पेडिट्रिशियन ने मेरे बेबी को दवा बताई है वो अलग है। आप किसी और को दिखाएंगे तो वो अलग दवा बताएगा। अगर डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे किसी समस्या, तो नॉर्मल किसी मेडिकल स्टोर पे भी जाके आप खांसी का सिरप बच्चे को, या किसी अपने डॉक्टर से कॉल पे पूछ के खांसी का सिरप आप दे सकते हैं। डॉक्टर आपके बच्चे को चेक करेगा। अगर आपके बच्चे को नॉर्मल खांसी है तो मेरे बेबी को जो डॉक्टर ने खांसी की समस्या के दौरान जो दवा ली थी, मैं आपको उसका नाम बता सकती हूँ कि बहुत ही अच्छी दवा थी। उससे मेरे बेबी की खांसी 3 से 4 दिन के अंदर सही हो गई थी। दवा का नाम है रेस्पिक्यूर एलएस। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाकर, अगर आप रात को अचानक से या कभी भी दिक्कत है, आपको डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर छुट्टी पे, ऐसी कोई समस्या है, तो आपकी दवा रेस्पिक्यूर एलएस अपने बच्चे को दिन में 3 बार 1 ml दे सकते हैं। इससे आपके बच्चे की खांसी समय के साथ साथ धीरे धीरे सही हो जाएगी।
और साथ के साथ आपको स्टीम तो देते रहना है। अगर खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बच्चे को सांस लेने में भी दिक्कत आ रही है, तो हो सकता है आपके जो बच्चे के डॉक्टर है बच्चे को नेबुलाइज करने को बोले, तो आप बच्चे को नेबुलाइज कर सकते हैं। इससे बच्चे की खांसी जल्दी सही हो जाएगी और बच्चे को रिलीफ मिलेगा। क्योंकि बच्चे को खांसने में कहा, जब हम बड़े हमको खांसने में इतनी तकलीफ होती तो बच्चे को कितनी तकलीफ होती होगी, हम खुद इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेवोलिन शेशे आते हैं, आप उसको ऐड करके दवा होती है वो एक, जो कि बच्चों के लंग्स में जाके बच्चों के लंग्स को रिलीफ मिलता है नेबुलाइज करने से। तो आप नेबुलाइज कर सकते हैं, उससे कोई समस्या नहीं है। पर आप नेबुलाइज तभी करें जब आपके डॉक्टर ने आपको बोला हो। बिगर डॉक्टर के प्रिस्क्राइब करें आप बच्चे को कभी भी नेबुलाइज ना करें। अगर नेबुलाइज करने के बाद भी बच्चे की खांसी नहीं सही होती तो हो सकता है बच्चे को निमोनिया जैसी समस्या का दिक्कत हो, जिसके लिए आपको डॉक्टर के पास ही जाना होगा। तो बच्चे को इतनी दिक्कत ना हो, इसके लिए आपको क्या करना है, बच्चे को नॉर्मल टू मॉडरेट टेम्परेचर में रखना है, ना तो ज़्यादा हाई ना तो ज़्यादा कम। बच्चे की नेपीज टाइम टू टाइम बदलनी, बच्चे को सर्दी ना लगे, ठंड ना लगे, इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इन सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके बच्चे को सर्दी खांसी नहीं होगी, और हो जाती है तो जो मैंने आपको पहले घरेलू उपचार बताए उनको आप अपनाकर बच्चे की सर्दी खांसी सही कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे चैनल मॉम लाइफ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बाय बाय मम्मी।